आज मैं इस ट्रेन में बिना टिकट के ट्रैवल तब तक करने वाला हूँ जब तक ये टीटी मुझे बाहर नहीं निकाल देता। वैसे तो ये चैलेंज बहुत लोगों ने किया है, लेकिन आज मैं 200 किलोमीटर बिना टिकट के ट्रैवल करने वाला हूँ, जो अपने आप में ही बहुत बड़ा चैलेंज है। इस चैलेंज के लिए मैंने रात का सफर चुना क्योंकि टीटी का खतरा कम होता है, और एक खाली डिब्बे में बैठ गया। अब मुझे इस खाली डिब्बे में बैठता देख लोग इसमें चढ़े जा रहे थे और डब्बा फुल भर दिया। ट्रेन के चलने के बाद ट्रेन एक के बाद एक स्टेशन क्रॉस करती जा रही थी, लेकिन तभी हमें टीटी की सुनाई पड़ी। टीटी से बचने के लिए हम कुछ समय सोकर और कुछ समय जागकर काटने लगे, लेकिन अभी भी टीटी का डर बना हुआ था। और एक सुनसान डिब्बे में पूरे 200 किलोमीटर ट्रैवल करने के बाद मैंने अपना चैलेंज कंप्लीट कर दिया।